अच्छा भाई, एक बात है, अक्सर आप लोगों ने देखा होगा, किसी किसी के खांसी और बुखार एक साथ हो जाए, कोई बड़ी बात ना है। खांसी और सिर दर्द भी एक साथ हो जाए, यो भी कोई बड़ी बात ना है। खांसी और जुकाम भी एक साथ हो जाए, यो भी कोई बड़ी बात ना है। पर भाइयों, जो आदमी हमारे पास देख रहा है ना, यो इसके एक अलग ही बीमारी है। इसके खांसी और दस्त एक साथ हो रहे हैं।